Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Bye.
Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram. Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna.
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री श्री राधा वृंदावन बिहारी भगवान की जय हो। श्री श्री राधावन बिहारी भगवान की जय हो। श्रील प्रभुपाद की जय हो। 5 मिनट बाकी, 2 मिनट और है। हरे कृष्ण नरसिंगर दिया। नमस्ते नरसिंहाय। नमस्ते नरसिंहाय। प्रह्लाद लाद दायेने प्रह्लाद दाद नायने ये तो नरसिंह पद तो पूर्वक्षा शिल टंका न काल ये तो नरसिंह पर तो नरसिंह ये तो या मिता तो नरसिंह बहे नरसिंह नरसिंह मदिं शरणं प्रपदे कवकर कमलवरे नाखाम अद्भुत श्रृंगार नरसिंह दलित हिरण्यकशिपु तनुभृंगा केशवद्रित नरहरि रूप जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे। नाकाम अद्भुत सिंगा दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगा केशवद्रिता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय न केशवद्रिता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे। जय नरसिंहदेव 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 जय नरसिंहदेव जय नर हरे नर हरे नर हरे जय नर हरे
जय नरसिंह देव जय नरसिंह देव नरसिंह देव जय नरसिंह देव विघ्न विनाशक नरसिंह भगवान देव की जय भक्तराज प्रह्लाद महाराज की जय। नीचे नहीं उधर फैन फैन ऐसे रहे ऊपर ऊपर जा रहा है हवा ठीक हो जाएगा बाद में थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा। आ रहा है आ रहा है हवा आ रहा है हो जाएगा ठीक। हरे कृष्ण जय राधा माधव कुंज विहारी जय राधा माधव जय राधा माधव कुंज विहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी जय जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी जय जय यशोदानंदन ब्रज जन रंजन जय यशोदानंदन ब्रज जन रंजन जमुना तीरवन चारी यमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज विहारी जय राधा जय राधा माधव कुंज विहारी जय हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama
Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jai Radha Vrindavan Vihari Radha Vrindavan Vihari Radhe Jai Radha Madan Mohan Radha Madan Mohan Radhe Jaya Gauranita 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 Jaya Gauranita Jaya Jai Prabhupad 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 Jaya Jaya Prabhupad Nitai Gaur Haribol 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 Nitai Gaur గౌరు ప్రేమానంది హరినామ సంకీర్తనకి శ్రీల ప్రభుపాదకి ఓం నమో భగవతే వాసుదేవాయ ఓం నమో భగవతే వాసుదేవాయ ఓం నమో భగవతే వాసుదేవాయ ओम अज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकय चक्षुरोन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदांतिकं वंदेहं श्रीगुरुं श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं సహగణ రఘునాథాన్వితం తం సజీవం సాద్వైతం సావధూతం పరిజనా సహితం కృష్ణ చైతన్య దేవం శ్రీరాధా కృష్ణ పదాన్ సహగణ లలిత శ్రీ విశాఖాన్వితాంశ నమ ఓం విష్ణుపాదాయ కృష్ణ ప్రేష్టాయ భూతలే శ్రీమతే భక్తివేదాంత స్వామినితి నామినే నమస్తే సరస్వతి దేవే గౌరవాణి ప్రచారిణే
निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी ऋषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण। तो श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव कथामृत महोत्सव में आज तीसरा दिन आप सबका स्वागत है। तो ये हमारे लिए अहो भाग्य है कि भौतिक संसार में एक ही आनंद है, वो क्या है? कथा करना। क्योंकि भगवत धाम में सब जीव जो है इतने भगवान के सेवा में कथा गान में तल्लीन है कि ऐसी कथा महोत्सव होना मुश्किल है। लेकिन इस भौतिक संसार में बारंबार हमें मौका मिलता है। जैसे भवानंद प्रभु जब दीक्षा हुआ तो सब लोग दीक्षा के बाद नाम पूछते हैं कि ये मेरा नाम का क्या अर्थ है, रामदास रूप रघुनाथ, है ना, इसका अर्थ क्या है? तो वैसे श्रील प्रभुपाद को भगवान प्रभु भी पूछते हैं कि भवानंद का अर्थ क्या है, तो उनको आपको क्या लगता है? तो उन्होंने कहा कि भगवत भावना में तल्लीन, जो आनंद लेता है भगवत भावना में। तो श्रील प्रभुपाद को तो भावानंद हो गया, लेकिन भवानंद मतलब जो भव सागर में आनंद लेता है, तो ले क्या नाम है, भव सागर में आनंद लेता। तो श्रील प्रभुपाद कहते कि भव सागर में, भौतिक संसार में आनंद एक ही है कि कृष्ण भावना का गुणगान करना, भगवान की कथा करना, प्रचार करना, ये भौतिक संसार का एक आनंद है। तो भगवान के अनेक ऐश्वर्य हैं। हम आज भगवान कृष्ण के यश और उनके ऐश्वर्य, उनकी थोड़ी बहुत चर्चा करेंगे। वैसे तो भगवान की कथा अनंत है। एक पंछी आकाश में कितना छलांग लगा सकता है, कितना उड़ान ले सकता है, अनंत है। तो एक पंछी कितना उड़ सकता है, तो वैसे भगवान की कथा भी इतनी अनंत है कि एक कवि कहते हैं कि सारे जितने पेड़ हैं उसके पेन बना दो, बोरू बना दो, और जितने सागर है, समंदर जलाशय है, उसकी साई बना दो, और सारी पृथ्वी का पेपर बना दो, और अनंत शेष सहस्र मुखों से वर्णन करते रहे और लिखते रहे तो भी वो कमी होगा। ऐसे भगवान की अनंत लीला है। जैसे एक भगवान का जो शक्ति है समय, जैसे अभी 7:00 हम कहते कि 15 मिनट 15 सेकंड हुए हैं, जब तक 15 सेकंड बोलते हैं तब तक 16वां सेकंड हो जाता है। तो जो काल शक्ति है भगवान की, उसको भी हम लोग पकड़ नहीं पाते हैं। जब तक उसका वर्णन करते 16 सेकंड, तब तक 1700 सेकंड हो जाता है। तो सोचिए भगवान की लीला, जब तक हम वर्णन करते तब तक अगली लीला हो जाती है, कहीं ना कहीं ब्रह्मांड में स्थल पर लीला होती रहती है। तो ये अनंत भगवान की लीला है।
महाराज कुलशेखर भगवान की लीलाओं का वर्णन करते समय कहते कि भगवान इतने महान हैं कि अपने जो ऐश्वर्य है, अपने भगवान के ऐश्वर्य तो परिपूर्ण हैं, लेकिन अपने भक्तों के साथ उसका वितरण भी करते हैं। और इतना ही नहीं, कभी कभी इतना ऐसा वितरण करते हैं, ऐसे बांटते हैं कि भक्तों के पास कभी कभी वो ऐश्वर्य ज़्यादा दिखते हैं भगवान से भी। तो ऐश्वर्य से अपने आचार्य भगवान की जब व्याख्या करते हैं, भगवान का अलग अलग व्याख्या, उसमें एक भगवान मतलब जिनके पास सारे ऐश्वर्य, भग मतलब ऐश्वर्य, और जो उसको धारण करता है उसे कहते हैं भगवान। और जो भगवान से जुड़ता है उसे कहते हैं भाग्यवान। भगवान और भाग्यवान, देखते हैं कितने सारे जीव है जैसे भगवान से जुड़ते हैं, कहीं न किसी प्रकार से भक्तों के संग में आते हैं, भगवान के नाम के संपर्क में आते हैं, प्रसाद के संपर्क में आते हैं, कितना बदल होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में एक कथा बड़ी प्रचलित है, राधा गोपीनाथ मंदिर में उसके ऊपर एक ड्रामा भी बनाया था मर्सीफुल गोपाल करके, हमने उसको मराठी में ट्रांसलेट किया, डाकू भगत। तो ये डाकू था, एक दिन चोर पीछे पड़े तो भागते भागते एक दिन जा बैठा, तो उसको लगा कि एक सुरक्षित जगह, क्या एक कथा चल रही थी, सदग्रह से बैठे थे, उनके बीच में जाके छुप गया। और जब कथा चल रही थी तो उसका ध्यान उधर ही था, किधर पुलिस कहाँ से आ रही है, किसको देख रही है। उतने में अचानक जो पंडित थे वो वर्णन करने लगे कथाकार कि जो दो बालक है, एक सावला है और एक गोरा है, और उसमें ये बालक इतने सुंदर है, इतनी सुंदर उनकी छवि है, और सुंदर गहने पहने हैं, पायल में नूपुर है, खरदन है, कंगन है, चूड़ामणि है, इस प्रकार से अलग अलग सुंदर गहने पहने, सोने के हीरे के गहने पहने हैं। जैसे ही वो सोना चांदी का नाम सुना, तुरंत कान एकाग्र हो गए, अरे सोना कहाँ पे है। दो बच्चे, छोटे बच्चे हैं, और वन में भ्रमण करते रहते, गायों के पीछे घूमते रहते। अच्छा, तो तुरंत एकदम ध्यान से सुनने लगा। कभी कभी सुनना भी अलग अलग प्रकार का होता है। कभी कभी सुनना होता है कि खाली जो आवश्यक है उसको सुनना, कुछ कभी सुनते हैं लेकिन सुन नहीं रहे, पर सुनने जैसा दिखाते हैं। अभी वो बहुत अलग कथा है, उसमें जाएंगे नहीं हम लोग, अलग सेमिनार है। लेकिन ये जैसा ही डाकू ने सुना कि सोना हीरा, तुरंत सुनने लगा, अरे हाँ कहाँ पर है, तो बोले कि ये उत्तर दिशा में है, और एक मथुरा वहाँ पर वृंदावन है, और वहाँ कृष्ण और बलराम, उत्तर की दिशा में मथुरा वृंदावन और ये कृष्ण बलराम। तो पूरा लेक्चर में इतना ही उसको याद रहा, पूरा लेक्चर कुछ नहीं, खाली इतना कहाँ बच्चे लोग हैं, उत्तर दिशा में मथुरा वृंदावन और एक कृष्ण बलराम। तो जैसे ही लेक्चर ख़त्म हुआ तो वो पंडित जी को जाकर पूछा कि ये कहाँ पर है, बोले उत्तर दिशा में है। बोले कौन, बोले कि नहीं नहीं जो अपने जो सोना चांदी के जो बताए ना, बोले कहाँ सोना चांदी बताया मेरे, नहीं नहीं वो दो बच्चे, अच्छा अच्छा वो दो बच्चे। तो फिर बाद में वो निकला तो सीधा, क्योंकि वो उसको ये हमेशा बोलने वाली चीज़ नहीं थी उसके लिए, उसको तो मारना पीटना ही याद रहता था, लेकिन ये जैसे कि तो याद रखने के लिए बार बार बोल रहा था, उत्तर दिशा मथुरा वृंदावन कृष्ण बलराम, उत्तर दिशा में मथुरा वृंदावन कृष्ण बलराम, बार रात दिन खाली वही बोलते जा रहे, वही बोलते जा रहे। अंततः जब वृंदावन पहुँचा और जोर से चिल्ला रहा है, हे कृष्ण हे बलराम आप कहाँ हो, और देखते देखते क्योंकि इतना तन्मय हो गया था, इतना तल्लीन हो गया था, कृष्ण बलराम मथुरा वृंदावन,
ये नाम ले लेकर इतना उसमें समरस हो गया था। तो कृष्ण बलराम वहाँ आ गए, उसको दर्शन भी दिए, उनके साथ नृत्य भी किया। और जब उसने स्पर्श किया, कृष्ण जैसे स्पर्श किया तो तुरंत उसके अंदर इतने एक अद्भुत सा उसको जब अनुभव हुआ, तो क्या हुआ, वो किस लिए आया था, सोना लेने के लिए, गहने लेने के लिए, अलंकार लेने के लिए वो आया था। और बाद में कृष्ण स्वयं कहते हैं कि आप यहाँ क्यों आए थे, हमारे गहने लेने के लिए ना, ठीक है ले लो। तो नहीं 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 चाहिए नहीं चाहिए, अरे नहीं नहीं हम देते हैं, आप ले लो। तो इस प्रकार से वो कहता कि मैं जरूर चुराने के लिए आया था, लेकिन आपने तो मेरा हृदय चुरा लिया है, इसलिए अभी ये गहने नहीं चाहिए। तो भाग्यवान जब कोई भगवान के संपर्क में आता है, हरिनाम के भक्तों के प्रसाद के संपर्क में आता है, तो भाग्यवान हो जाता है, उसका भाग्य उदित हो जाता है। तो भगवान को जानना, मतलब ऊपर ऊपर से तो सब लोग कहते हैं, आप कहीं रिक्शा में भी जाएंगे, टैक्सी में जाएंगे, बोला हाँ हम भी भक्त है, हम भी भगवान को मानते हैं, हम भी रोज़ सुबह अगरबत्ती लगाते हैं, हम भी वही आपके मार्ग के हैं, हम भी कृष्ण भक्त ही हैं, हर जन्माष्टमी आते साल में एक बार। तो कई बार लोगों का अलग अलग स्टैंडर्ड होता है इसका। लेकिन भगवान को जानना मतलब तत्वतः, इसलिए गीता में चौथे अध्याय में भगवान जब किस लिए यहाँ पर आते इस संसार में, उसका जब वर्णन करते हैं, त्यदा यदा धर्मस्य ग्लानिर भवति भारत, धर्म की ग्लानि होती है धर्म की स्थापना करने के लिए, परित्राणाय साधनाम विनाशाय च दुष्कृताम, अलग अलग कारण देते हैं, लेकिन ये मूल कारण नहीं है, क्योंकि भक्तों की रक्षा तो हरिनाम के द्वारा ही कर लेते हैं। प्रहलाद महाराज ने खाली हरिनाम किया, नारायण नारायण बोलते रहे और भगवान ने उनकी रक्षा भी कर दी। लेकिन मूल कारण जो है, भगवान आगे श्लोक में कहते हैं, जन्म कर्म च मे दैव्यम एवं वेत्ति तत्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेत स्वर्जुन। जन्म कर्म च मे दिव्यम, तो तत्वतः तो भगवान के जो ऐश्वर्य है, भगवान की महत्ता है, उसको जानना ये बहुत महत्वपूर्ण है। और साथ साथ ये अपने जो ऐश्वर्य है उसका अपने भक्तों के साथ कैसा आदान प्रदान करते हैं, उसको भी हम लोग समझने से भगवान को जानना बहुत आसान हो जाता है। तो भगवान के जो ऐश्वर्य से पराशर मुनि जब वर्णन करते हैं, भगवान की जब व्याख्या करते हैं, तो कहते हैं कि ऐश्वर्य समग्रस्य वीरेश ऐश्वर्य ज्ञान वैराग्यश्चैव क्षणम भगैतिंगना, ज्ञान शक्ति प्रसिद्धि यश सौंदर्य ज्ञान वैराग्य। तो इस संसार में किसी के पास अगर कोई ऐश्वर्य है, बहुत रिच आदमी है या कोई बहुत ही खूबसूरत है, तो लोग आकर्षित हो जाते हैं। इस संसार में हम देखते हैं, थोड़ा सा कुछ पैसा है तो लोग लाइन लग जाते हैं, कोई फिल्म स्टार आ जाए तो पूरा 10 गांव जमा हो जाते हैं, हाँ कोई एथलीट आ जाता है, स्पोर्ट्स स्टार आ जाता है तो हजारों लोग जमा हो जाते हैं। तो ये आकर्षण है, इस संसार में ये सारे जो ऐश्वर्य हैं लोगों को आकर्षित करते हैं। लेकिन कोई कहेगा वैराग्य कैसे आकर्षित कर सकता है, हाँ जैसे मराठी में कहावत है, शिवाजी असला पाहिजे बाजूच्या घरात। शिवाजी होना चाहिए लेकिन बाजू घर, मेरे घर में नहीं। तो वैसे वैराग्य जो है, इसका भले वैराग्य लेने में शायद उसको आनंद नहीं आता होगा, लेकिन वैराग्य के जो फल है उसमें जरूर आनंद आता है। वैराग्य के फल क्या है, जैसे भगवद्गीता में 12 अध्याय के 12 श्लोक में कहते हैं कि ध्यानात् कर्म फलम
त्यागा शांति अनंतरम। जब कर्म फल का त्याग करते हैं, त्यागा शांति अनंतरम। अगर किसी को मन शांति चाहिए, संसार में लोग जो है किस लिए इतना कष्ट करते हैं, शांति चाहिए। लोगों को लगता है कि हम घर बांधकर बंगला बांधेंगे उसको शांति सदन नाम देंगे, उसे शांति आ जाएगी। शादी करेंगे उसका नाम भी शांति रखेंगे तो शांति घर में आएगी। फिर बच्चे का भी नाम रखेंगे प्रशांत, शायद उसे भी शांति आएगी। हो सकता है क्या? नहीं। कर्म फल त्यागात शांति अनंतरम। अगर शांति चाहिए तो क्या, कर्म फल के प्रति जो अटैचमेंट है, आसक्ति है, मैं अभी इसको इस व्यक्ति के लिए एक कार्य किया हूँ तो उसने मुझे वो रिस्पांस देना चाहिए, उसका फल मुझे देना चाहिए। हम जब जब पुस्तक वितरण के लिए भी जाते हैं, गांव गांव में भी जाते हैं, तो लोग पूछते हैं कि आप ये गीता बांटते हैं कुछ मिलता है क्या, कुछ पेमेंट मिलता है? क्योंकि इस संसार में कुछ मिले बिना करने की कोई रीति नहीं है। कुछ भी करते हैं तो कुछ तो उसे वापस मिलना चाहिए, स्वार्थ। लेकिन अगर मन शांति चाहिए तो भगवद गीता में उसका फॉर्मूला है क्या, कर्म फलम त्यागात शांति अनंतरम। तो शांति तभी हम व्यक्ति प्राप्त करता है जब अंदर उसकी इच्छाओं के तूफान न हो। जब इच्छाओं के तूफान जितने कम होंगे उतना व्यक्ति सेटिस्फाइड, समाधानी और शांत रह सकता है, उसका शांति का वो आनंद ले सकता है। तो कृष्ण सारे ऐश्वर्यों के स्रोत हैं। और जैसे भगवता में अहम सर्वस्य प्रभु मत्ता सुरम प्रवर्तते इति मत्वा भुजन्ति माम बुधा भाव समन्विता, कि सारे आध्यात्मिक जगत, भौतिक जगत सबके वो स्रोत हैं। तो हम एक एक ऐश्वर्य को देखते कैसे भगवान वो ऐश्वर्य को धारण करते हैं, उसका आदान प्रदान करते हैं, और कभी कभी अपने से ज़्यादा वो भक्त के पास वो ज़्यादा ऐश्वर्य है वो भी दिखाते हैं। इस संसार में ऐसा नहीं होता है, हमेशा वो कंपटीशन रहता है कि इससे ज़्यादा मेरे पास कैसा हो, इसके लिए वो स्पर्धा रहती है। लेकिन भगवान इतने महान है कि इतने सेटिस्फाई, इतने आत्माराम है कि अपने से ज़्यादा अपने भक्त कैसे ज्ञानी हैं, अपने से अपने भक्त कितने सुंदर है, अपने से भक्त कैसे ऐश्वर्यशाली है वो भी दिखाते हैं। जैसे नॉलेज, ज्ञान, सब भगवद्गीता में सातवें अध्याय के 25वें श्लोक में भगवान कहते हैं वेदां समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याच्च भूतानि मां त्वेदन कश्चन। भगवान कहते हैं कि मैं वेदां समतीतानि, जो भी भूतकाल है, वर्तमान है, भविष्य है, ये सब के बारे में मैं जानता हूँ। सब कुछ जितना हमें अपने बारे में पता नहीं है उतना भगवान अपने बारे में जानते हैं। हाँ, हमें पता नहीं रहता कि कल हमारे साथ क्या होने वाला है, कभी पता नहीं रहता कि रात को सोने के बाद क्या सपना गिरने वाला है। परमात्मा को पता है, उसने क्या क्या देखा है, सोना देखा है, पंछी देखा है, उड़ता पर्वत देखने वाला है रात को। तो ये सब कुछ जानते हैं, लेकिन इस संसार में देखते हैं कि जब हमें कुछ पता रहता है तो हम लोग लोगों को बोलना चाहते हैं, अरे आपको पता है आज ये डिस्कस हुआ, आपको पता है आज ये बताया था, या कुछ हम लोग सीरियल देखते हैं या कुछ किताब पढ़ते हैं तो कभी कभी अगर कोई नया उसको पढ़ना शुरू कर दिया तो हम लोग बोला अरे पता है इसका एसेंस क्या है, मैं बोल देता हूँ आपको, पहले से बोल देता हूँ, क्योंकि इतनी बोलने की इच्छा है वो। लेकिन भगवान सब जानते, भूत का भी जानते, भविष्य भी जानते, फिर भी वो उसको बोलते नहीं हैं कि क्यों आप इतना कष्ट कर रहे हो, तो बोलते नहीं हैं। और कभी कभी जब व्यक्ति को बोल दिया जाता है कि आपने कल ही गलती किया, या अभी आप अभी निर्णय ले रहे हो लेकिन पता है इसके बाद ये गलती होने वाला है,
तो कभी कभी ये चीज़ें बोलने से व्यक्ति को लगता है कि मैं हमेशा मैं क्या करता हूँ, मिस्टेक करते रहता हूँ, मैं हमेशा गलतियाँ करते रहता हूँ। व्यक्ति में वो भावना हो जाती है। कभी कभी कोई व्यक्ति लीड करता है कुछ लोगों को, नियंत्रण करता है, तो अपने सबॉर्डिनेट्स जो है उसमें वो देखते रहता कि गलती कब करेगा, ताकि मैं उसको पकड़ूँ और फिर उसको मेरे कंट्रोल में रखूँ। ढूंढते रहता है कि कब गलती करेगा, ताकि मैं उसको दबा के रखूँ हमेशा। लेकिन भगवान क्या करते हैं, उसकी ओर ध्यान नहीं देते, क्या गलती करने वाला है या गलती करता है उस पर ध्यान नहीं देते हैं, वो कैच नहीं करते, क्या करते हैं, कोच करते हैं। कैच और कोच में फर्क है नहीं। तो वैसे तो भगवान देखते हैं कि व्यक्ति की जो इच्छा है भक्ति में थोड़े बहुत आगे बढ़ने की, अगर इच्छा है थोड़ी सी उसमें अगर स्फुलिंग है तो उसको हवा देते हैं, ताकि उसकी अग्नि बढ़े और बाद में हो, मतलब जो हमेशा खुले रखते हैं, जो अपनी यह आईब्रो जो उसको बंद नहीं करते हैं, खुले रखते हैं। और निमिष मतलब उसको बंद करते हैं, अनिमिष निमिष स्वाग्री। तो भगवान का ये स्वभाव है, वो क्या करते हैं, जब कोई सेवा करते हैं तो आंखें खुली रखते थे, अनिमिष हिलाते नहीं अपने इसको आईब्रोज को, हिलाते नहीं, तो ऐसे खड़े देखते रहते हैं। छोटा सा कुछ अगर कर रहे हैं तो, जैसे रामायण में हम देखते हैं कि जब वो सेतु बांधने का कार्य चल रहा था, तो हनुमान जी बड़े बड़े पर्वत ला रहे थे, शिलाएं ला रहे थे, और वहाँ पे गिलड़ी भी थी, वो क्या कर रही थी, आप पैर के बीच में आ जाएगी, कुछ जख्मी हो जाएगी, साइड में हो जाओ। तो श्री राम आकर देखते हैं और वे कहते कि नहीं, आप अपनी शक्ति के साथ इतने महान कार्य कर रहे हो, और ये जो है ये भी अपने शक्ति के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार ये भी सेवा ही कर रही है, तो उसको अलग नहीं करो। स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महत्व, स्वल्पमप्यस्य, थोड़ा सा अगर कोई कार्य करता है भगवान उससे प्रसन्न होते हैं। महाभारत में भी देखते हैं कृष्ण और अर्जुन, अब कुछ एक प्रसंग का अलग अलग वर्जन्स है, तो एक बार जब दोनों बैठे हैं अर्जुन और भगवान कृष्ण, बातें करते करते फलों का आस्वाद ले रहे, भगवान कृष्ण जो है फल काट रहे हैं, एकदम फ्रेंडली सखा हैं, और अचानक चाकू से थोड़ा भगवान की उंगली पे कट गया। बातें करते करते तो तुरंत जब द्रौपदी देख रही थी, उनकी बातें सुन रहे देख रहे, तो अचानक जब देखा कि कृष्ण को वहाँ पे लगा है, तो तुरंत उन्हें, तो महारानी है, बड़ा शालू वस्त्र उन्होंने पहना है, तुरंत वस्त्र का छिंदी फाड़ा, थोड़ा सा वस्त्र फाड़ा, तुरंत भगवान के उंगली पे उन्होंने वो कपड़ा बांध दिया। और जैसे कृष्ण अर्जुन को द्रौपदी को देखते हैं और कहते हैं कि ये जो आपने सेवा किया है, थोड़ा सा कपड़ा जो बांधा है, उसका बहुत बड़ा मोल मुझे चुकाना होगा, बहुत उसका मुझे इसके बदले आपको, क्योंकि ये भगवान जानते हैं भविष्यानि च भूतानि, भविष्य में क्या होने वाला है, लेकिन पहले से उसका बैकग्राउंड बना के रखते हैं। तो थोड़ा सा चिंदी जो, छोटा सा वस्त्र जो है बांधा है, लेकिन उसका परिणाम क्या होने वाला है कि जब दुशासन वस्त्र असत सभा आया, असत सभा में जब कुरु सभा में वस्त्र खींच रहा था, और जब द्रौपदी धृतराष्ट्र भीष्म द्रोण अपने पांच पांडव सबको विनती करती है, याचना करती है, लेकिन कोई उनका रक्षण नहीं करता है, फिर द्रौपदी क्या करते हैं, दोनों हाथ ऊपर करके, हे कृष्ण, हे गोविंद, हे द्वारकावासी, में भगवान अनंत वस्त्र के रूप में प्रकट हो जाते, अनंत वस्त्र के रूप में, खाली क्या रहा, थोड़ा सा कपड़ा जो उन्होंने अपने वस्त्र का फाड़ कर बांधा था, उसके बदले में भगवान क्या किया, स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायतो महतो भयात्, बड़े से बड़े संकट से
उनको भगवान भक्तों को बचा लेते हैं। और निमिष मतलब आँख बंद कर लेते हैं, जब थोड़ा सा कोई सेवा करे तो आँख खुले एकदम आँख फाड़ के देखते हैं क्या कर रहा है क्या करना है। जब घर में माता पिता होते हैं, दादा होते हैं और छोटे बच्चे कुछ कार्य करते हैं तो कितना आनंद होता है। गोपाल अग्रवाल के यहाँ जब श्रील प्रभुपाद जब पहुँचे थे बॉस्टन में, गोपाल अग्रवाल के यहाँ जब उनका छोटा बच्चा था, जब उसने फर्स्ट स्टेप पहला पॉल जब उन्होंने रखा तो प्रभुपाद का एक पिक्चर भी है, इतने बड़े बड़े आँख करके प्रभुपाद देख रहे वाह ना, फर्स्ट चरण उसने रखे हैं तो उससे इतना आनंद आता है। अपने भौतिक संसार में भी अपने जब कोई छोटा सा अपने बच्चे हैं, कोई अपने छोटे छोटे अपने सगे संबंधी वो कुछ करते हैं कितना आनंद आता है, तो वो सोचे ये तो परम पिता है, भगवान है। ममई अंश जीव लोके जीव भूत सनातन, सनातन काल से हम भगवान के अंश हैं। कितना हम 40-50 साल में इतने अपने प्रियजनों से इतने आसक्त हो जाते हैं, इतना प्रेम हो जाता है, कहीं हॉस्टल में भी जाना हो 2-4 साल के लिए, कॉलेज में जाने के बाद भी बच्चे लोग रोते हैं छोटे तो रोते ही हॉस्टल में गुरुकुल में आते समय लेकिन तो सोचिए जब सनातन काल से भगवान का अंश है जीव, तो सोचिए भगवान को कितना दुख होता होगा जब ये जीव बिछुड़ जाता है भगवान से। इसलिए थोड़ा सा कोई अगर कार्य करता है तो भगवान बहुत खुश हो जाता है, अरे ये सेवा कर रहा है, जल्दी से उसे कुछ मुझे कुछ व्यवस्था करनी होगी उसको पास लाने के लिए। निमिष अगर भक्त कोई तो क्या करते हैं भगवान आंखें बंद कर लेते हैं, और मतलब जो दोष है गलती है उसको देखते नहीं हैं, ऐसा अनदेखा कर लेते हैं, लव इज ब्लाइंड बोलते हैं। तो वैसे यहाँ देखते हैं पूतना जो लीला है उसमें देखते हैं कि कैसे जब पूतना सामने आई तो पता है भगवान को इसका भाव क्या है, कई सारे बच्चों को इसने मारा है, ये यहाँ ब्रज में दुख पहुँचा रही है लेकिन स्तनपान कराने आई है, दूध पिलाने आई है, भले विष लगा कर आई है लेकिन ये जो स्तनपान कराने का कार्य तो माता करती, माँ करती है। इसलिए उसे वो क्या कहते हैं आँख बंद कर लेते हैं और पुतना का वो उद्धार कर देते हैं। और जैसे श्री समता में आचार्य कहते हैं कि जब जरा शिकारी जब बाण मारा तो पेड़ को लगाकर जब कृष्ण बैठे थे तो वहाँ कृष्ण माँ करके पुकारते हैं, जब माँ करके पुकारते हैं तो तीन माताएं अवकाश में आ जाते हैं, माता देवकी, माता यशोदा और पूतना धात्री। अपना एक आया जो होती है धात्री जो होती है उसका स्थान जो है भगवान उसे देते हैं, उसने कालकोट विष लगाकर आई है या मारने के लिए आई है, आग बंद कर दे, निमिष स्वागरी आग बंद कर दिए। और उसमें वो क्या कि उसने खाली एक्सटर्नल जो है ठीक है विष है सब कुछ बाजू में कर दिया, खाली माँ का कार्य करने आए तो उसको धात्री का स्थान दे दिया। तो कुछ दोष होता है भक्तों की तरफ से तो भगवान आग बंद कर देते हैं, छोटा सा कार्य करते हैं तो आग भाड़ कर देखते हैं, अरे स्वल्प में पैसे धर्मस, लेकिन दोष होता है थोड़ा तो आग बंद कर देते, ठीक है ठीक है। अपने बच्चे होते हैं तो थोड़ा गलती भी करते हम लोग, ठीक है अगली बार अच्छा कर देना, मांस कम आ जाता हूँ ठीक है अगली बार अच्छा कर देना नहीं। तो जैसे हम देखते हैं महाभारत में और एक प्रसंग है कि दुर्योधन दुर्वास मैंने जब हस्तिनापुर में आए तो दुर्योधन बहुत एक्सपर्ट था किसमें, लोगों को पटाने में। जब मत्स्य देश से
शल्य जो सगे मामा थे, नकुल असुरदेव के माद्रे के भाई थे माता के, फिर भी उन्होंने इतनी अच्छी तरह से सेटिंग किया दुर्योधन ने कि उनको पता ही नहीं चला कि जहाँ जहाँ रात हो रही है तो वहाँ तंबू लगा कर रहता था, सब नौकर चाकर नाच गान सब कुछ वहाँ होता था। तो जब शल्य वहाँ पहुँचे युद्ध भूमि के पास, तो बोले कि उनको पता था कि युधिष्ठिर ने किया है, क्योंकि सगा मामा हो तो हमारे लिए मतलब उनको उनके साथ युद्ध करने के लिए जा रहे तो ऑफकोर्स ये सब कुछ युधिष्ठिर ने किया होगा। तो बोले कि जिसने भी किया है मैं फिदा हूँ, मैं उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। और दुर्योधन सामने आ गया, मामा श्री मैंने किया। तो शल्य देखते रहे, बोले क्या है, मैंने कितना बड़ा मैंने अपराध कर दिया है कि युधिष्ठिर को मुझे मदद करनी है और ये दुर्योधन ने किया तो मैं तो वचन दे बैठा हूँ अभी। तो दुर्योधन बड़ा एक्सपर्ट था पटाने में, तो इधर भी ऐसा हो गया कि दुरासमुनि को इतनी अच्छी सेवा की, दुरासमुनि प्रसन्न हो गए। उन्होंने कहा कि वत्स वर मांगो, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। तो उन्होंने कहा ऋषिवर एक इच्छा है, हम इस राजमहल में हैं लेकिन हमारे पांच भाई पांडव जो है वन मन भटक रहे हैं, हमारे ऊपर जितने आपने इतने प्रेम से कृपा किए हैं, कृपा करके ऐसी कृपा उनके ऊपर भी आप कीजिए, वन में जाकर उनको भी इस प्रकार से भोजन का अवसर आप दे दो और अपने 60,000 शिष्यों को साथ लेकर जाओ और दोपहर के बाद जाना थोड़ा पूरा। तो दुर्वासमुनि तो समझ नहीं पा रहे कि बोले इतना खुश थे दुर्योधन के ऊपर, तो सब कुछ मान लिया, ठीक है दोपहर के बाद जाऊँ 60,000 शिष्यों को लेकर जाऊँगा, सब कुछ मान लिया। और वैसा ही किया, 60,000 शिष्यों के साथ दोपहर के बाद जब पहुँचे और युधिष्ठिर महाराज देखता रहे इतने हजारों हजारों शिष्य आए हैं, दुर्वासमुनि आए उनको खिलाना है, देखते अभी करे क्या, कंदमूल है फल है कितना, उनको 60,000 लोग कैसे खिलाएंगे। फिर भी युधिष्ठिर महाराज कहते कि ठीक है आप स्नान संध्या करके आओ, हम लोग भोजन की व्यवस्था करते हैं। और जब देखने द्रौपदी के पास जाकर कहते कि पांचाले हमें तो इतने सारे ऋषि मुनि को खिलाना है, बोले क्या कर सकते हैं इस वन में, कहाँ क्या मिलेगा इतने हजार लोगों को खिलाने के लिए, तो कुछ नहीं कर सकते। बोले कि आपके पास अक्षय पात्र है, बोला अक्षय पात्र है लेकिन अक्षय पात्र तब तक ही भोजन देता है जब तक मैंने खा लूँ, जब मेरा भोजन हो गया उसके बाद अक्षय पात्र से कुछ नहीं आएगा दूसरे दिन सूर्योदय तक। इसलिए अपने वैदिक समय में अभी भी गांव गांव में वो पद्धति है, घर में जो माता होती है सबसे लास्ट खाती है भोजन करते हैं, उनके पास अक्षय पात्र होता है, घर में चार मेहमान में आ जाए वो कुछ ना कुछ जुगाड़ कर लेते हैं, जो माता है होती है घर में कुछ ना कुछ जुगाड़ कर लेते हैं, अचानक से मेहमान आ जाएंगे दो दोस्त लोग आ जाएंगे खिला देंगे सबको कुछ ना कुछ, उसका भोजन हो गया तो फिर ख़त्म। तो अक्षय पात्र का वो परंपरा है, द्रौपदी का भोजन हो गया उसके बाद कुछ नहीं मिलेगा, नहीं दूसरे दिन सूर्योदय तक। तो तुरंत द्रौपदी किसको याद करते हैं, भगवान कृष्ण को याद करते, क्योंकि जब ये वस्त्र हरण का हुआ प्रसंग हुआ उसके बाद द्रौपदी भगवान से कहते कि कान्हा हे कृष्ण आप आए तो सही, मुझे आपने रक्षण तो किया लेकिन इतनी देर क्यों लगाई, आप चुप क्यों बैठे, आप ऐसे कैसे कर सकते हैं। हाँ ये तो ये दुख मेरे जीवन भर मुझे सहना पड़ेगा, लेकिन द्रौपदी आप भी याद करो कि आपने क्या करके मुझे पुकारा, मैं तो आपने द्वारका वासिन करके पुकारा, मैं आपके हृदय में था ना, आपके पास ही था तो मुझे इस हजार मील आपने दूर छोड़ दिया, तो आने में थोड़ी देर तो हो गई ना। इसलिए जब ये दुर्वासमुनि का प्रसंग आया तो द्रौपदी ने तुरंत अपने अंदर ही भगवान को याद किया कि हे कृष्ण हे मेरे प्रियतम मेरे हृदय अंतरात मुझे आपकी ज़रूरत है। तुरंत कृष्ण सामने प्रकट हो गए, रथ पे नहीं आए तुरंत सामने प्रकट हो गए और वहाँ द्रौपदी से कहते कि हे कृष्णा हे द्रौपदी मुझे बड़ी भूख लगी है कुछ खिलाओ। अब तक तो ऋषि मुनि को खिलाना था वो दुख अलग था लेकिन अपने प्रियतम
बचपन है, अपने आराध्य दैवत है, उनको अगर नहीं खिलाए तो उसका दुख कितना होगा। तो द्रौपदी इतनी दुखी होगी, आंखों से आंसू आने लगे, रोने लगे कि हे कृष्ण वासुदेव आप क्या बोल रहे हो, कुछ भी नहीं है, इनको मुझे ऋषि मुनों को खिलाना है और आप भी भूखे हैं, बोले कुछ तो होगा। बोले कि अक्षय पात्र पे धोकर रखा है, बोले लेके आओ। तो जब वो अक्षय पात्र लेकर आई, थोड़ा सा शाक जो था, कण जो था, वो लिया, अपने जीवा पर रखा था, तो तुरंत दुर्वास मुनि के साथ 60,000 शिष्यगण थे, उनको क्या कहते हैं ढेकर, डकार, वो डकार आने लगे उनको, ब्लेंचिंग, इतने और डकार देने लगे। तो कृष्ण कहते भीमसेन जाकर सबको बुला कर लाओ। तो भीमसेन गदा लेकर, दुर्वास मुनि जी चलिए भोजन तैयार है। बोले कृष्ण कहते भोजन कहाँ तैयार है, भीमसेन कहते आप जाओ तो सही। तो जब इतनी डकार आने लगे सबको, बोले कह रहे अरे अभी तो इतना पेट भरा है कि हम लोग एक दाना भी नहीं ले सकते, तो अभी जाएंगे युधिष्ठिर महाराज के साथ ऐसा अपराध होगा, तो हम लोग इससे अच्छा कि यहीं से भाग चलते हैं। तो सब लोग निकल गए। तो भगवान ने एक कण जो है वो ऐसा नहीं कि मतलब कि एक दोष था कि जैसे किसी के हम लोग का डेटी वर्शिप का स्टैंडर्ड रहता है, बर्तन कैसे चमकने चाहिए, डेटीज के जो बर्तन है सोने के जैसे चमकने चाहिए, डेटी वर्शिप का जो स्टैंडर्ड है, जो ब्रास वेसल्स है शुड शाइन लाइक गोल्ड, बाकी के जो वेसल्स शाइन लाइक सिल्वर, ऐसे चमकने चाहिए, वो हाई स्टैंडर्ड है। तो वैसा यहाँ कुछ डिप्रेशन मत जाना तो यार तो यहाँ अक्षय पात्र में वो दाना रहना, शीत रहना, ऐसा नहीं कि द्रौपदी को बर्तन घिसने नहीं आते थे। द्रौपदी की वजह द्वारका की जो रानियाँ जब द्रौपदी को मिलने आए थे, जब द्रौपदी द्वारका की रानियाँ जो है द्रौपदी से सीखना चाहती थी कि पति को कैसा खुश रखना चाहिए, वो द्वारका की रानियाँ उनसे सीखते थे कि अपने पति को कैसा खुश रखना चाहिए, ये द्वारका रानी उनको पूछते थे। तो सोचिए वो बर्तन कैसे घिसते होंगे, मतलब उनका स्टैंडर्ड क्या होगा, जो फैमिली लाइफ है उसका स्टैंडर्ड क्या चित रहेगा वहाँ पे। तो भगवान निमिष आँख बंद कर लेते हैं, कुछ गलती हो रही है कि उससे कुछ अच्छा होने वाला है। निमिष भगवान जब ला करते हैं, जो बद्ध अपनी महत्ता उसे सिखाते हैं लौ के द्वारा, और लौ में जब कुछ ऐसे जो मुक्त जीव है, जो भगवान के भक्त है, उनके अंदर वो भावना तीव्र बनाते हैं, जो बद्ध जीव है उनके लिए उनकी महत्ता बढ़ाते हैं, उनको अलग अलग प्रकार से अरे भगवान इतने महान हैं। लेकिन भक्तों की तीव्रता जो है भक्ति की, उससे उसको भगवान बढ़ाते हैं। जैसे देखते हैं कि पुत्रा जब वृंदावन में आई गोकुल में, तो भगवान उधर भी उसके जो स्तनपान कर रहे थे, तो उधर ही उसको शोषण करके उधर ही मार सकते थे, रूम के अंदर ही ख़त्म कर सकते थे। कंस को भी जेल से जाकर गोकुल जाने की जरूरत नहीं, उधर ही उसको सबको काम करके जा सकते थे। कि नहीं, भगवान जो है ये सब आराम से करते हैं, क्यों, भक्तों की तीव्रता बढ़ाते हैं। जब गोकुल में पूतना जोर से चिल्ला, पूतना पूतना छोड़ो बच्चे छोड़ो मुझे, ये पुत्र छोड़ो मुझे छोड़ो मुझे, ऐसा करके भाग रही है और पूरा आगे जाकर वृंदावन के बाहर पूरा 12 मील तक वो सो गए उधर। तो जब वो सारे ब्रज की जो गोपियाँ हैं सब लोग भाग भाग कर वहाँ पहुँच रहे हैं, और देखते तब तक इतने सारे जो गोपियाँ हैं गोप है सब लोग, इतने तीव्रता उनके अंदर कि क्या होगा, कृष्ण को कहना को क्या होगा होगा, यशोदा माता रोहिणी सब लोग एकदम दुखी है, इतने अंदर उनके एक इंटेंसिटी जो है प्रेम की वो बढ़ गई थी। तो जो तीव्रता जो है प्रेम की वो भगवान बढ़ाते हैं, और फिर
जाकर वहीं की वो तो खत्म करे तो सब हो गया, लेकिन वो इतनी बाहर जाकर वो जब गिर गए और जब पर जाकर देखा तो बड़े पहाड़ जैसे उसके स्तन है और उसके ऊपर वो कृष्ण कान्हा अपने खेल रहे हैं, तो हाँ कृष्ण कान्हा है। लेकिन तब तक जो इंटेंसिटी, जो तीव्रता जो थी प्रेम की, उनकी जो चिंता जो थी, आध्यात्मिक चिंता जो है इतनी बढ़ गई थी। तो भगवान जब लीला करते हैं तो बद्ध जीव को तो उसका खाली एक ऐश्वर्य दिखाते हैं, क्या है भगवान कितने महान है, लेकिन भक्त का जो भाव होता क्या है, तीव्रता बढ़ाते हैं। जन्माष्टमी जब हम मनाते हैं तो बाहर से जो लोग आते हैं, अभिषेक की लाइन कितनी बड़ी होगी वो टेंशन, प्रसाद का लाइन कितना लंबा होगा वो टेंशन, लेकिन जो भक्त अंदर जो सेरेमनी मनाते हैं उनका चिंता अलग रहता है, इतना सब मैनेज करना है, भगवान को अच्छे से स्टैंडर्ड से हम कैसा अभिषेक कर सकते हैं, भक्तों को जो लोग आ रहे हैं उनको अच्छा कैसे भोजन खिला सकते हैं, उसमें कुछ कमी नहीं रहनी चाहिए, उनको यहाँ का जो माहौल है उनके लिए एक एक आनंद भरा कैसा हो सकता है, उनकी एक स्पिरिचुअल चिंता होती है, जो आते हैं उनके लिए अलग चिंता होती है, लेकिन जो भक्त मनाते हैं उनके लिए अलग चिंता होती है, उसकी दोनों की चिंता ही है, लेकिन एक ये है कि भीड़ कितनी हो गई, एक ये है कि उनको आनंद कैसा देना है, नहीं तो उसमें फर्क है। तो भगवान जब ये भक्तों के साथ व्यवहार करते हैं तो कभी कभी जो ज्ञान है अपने से ज़्यादा हमारे भक्तों के पास ज़्यादा ज्ञान है। देखते हैं कि युधिष्ठिर महाराज महाभारत का युद्ध होने के बाद इतने उनके अंदर ग्लानि हो गए, इतने डिप्रेशन में चले गए कि नहीं ये सब कुछ जो है मुझे राजा बनना था इसलिए सब कुछ हो गया, ये सबका कारण जो है इतने हजारों लाखों करोड़ों लोग जो मारे, इतने नैराश में जो है युधिष्ठिर महाराज चले गए। तो भगवान कृष्ण सब उनको समझाने की कोशिश करते हैं, सब लोग उनको समझाने की कोशिश करते हैं, फिर भी वो नैराश्य से बाहर नहीं आते हैं। लेकिन फिर जब भगवान कृष्ण उन्हें कहते हैं कि हम आज विशेष दिन है, हमें पितामह भीष्म को मिलने जाना है, और पितामह भीष्म के पास जाकर पितामह भीष्म जब उनको कहते हैं कि आप इनको उपदेश करो, युधिष्ठिर महाराज को समझाओ, ये इनके अंदर जो ग्लानि हो गई है, जो अपराधी भावना हो गई है उसको आप निकालो, तो पितामह भीष्म कहते कि मैं कैसे कर सकता हूँ, मैं इतना इतना वीक हूँ, अशक्त हूँ, और साथ साथ मेरी बुद्धि भी जो कार्य अभी नहीं कर रही है, और स्वयं आप मेरे गुरु हो, आपके सामने मैं इनको क्या बताऊँगा, आप स्वयं भगवान हो। तो भगवान कृष्ण उन्हें कहते कि आप तो पितामह हो, आपके पास इतना जो ज्ञान का भंडार है, वो तो ज्ञान का भंडार आपके साथ ये सब कुछ नष्ट हो जाएगा, आपको उस जाने से पहले इसको बांटना है, देना है। देखते अपने भारतवर्ष में इतनी सारी दवाइयाँ थी, इतने सारे अलग अलग रोगों को ठीक करने के लिए इतनी सारी अलग अलग पद्धतियाँ थी ऋषि मुनियों के पास, कुछ लोग आगे भी चलाते आ रहे थे, लेकिन धीरे धीरे वो जो है वो लोगों के साथ उनके साथ ही वो सब कुछ ख़त्म होते गए। फिर अभी हमको बहुत सारे मेडिसिन के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है, जो भी है काल के अनुसार हमें उसको स्वीकार करना चाहिए, लेकिन जब ये नहीं दिया जाता है, जैसे ज्ञान स्टोर करने की दो पद्धति होती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी एक पद्धति है उसको पूरा एक इसमें लेकर जगह पे जाकर ठोस स्टोर कर दो, और दूसरा है कि सबको बांट दो, कहीं ना कहीं मिल जाएगा। मेरे पास बहुत सारा ऐसा स्टोर कुछ रहता था डेटा, तो किसी का हार्ड डिस्क क्रैश हो गया तो बोलता प्रभु जी जरा ये वीडियो दे दो, ये दे दो, और मेरे पास कभी क्रैश हो गया तो मुझे वापस सब कुछ मिल जाता था, क्योंकि सबको बांट दिया है। कहीं ना कहीं से वो सब मिल जाता था। तो ये तो पितामह भीष्म से भगवान कृष्ण कहते हैं कि आप एक युवक के भांति आपकी बुद्धि अभी भी तेज है, और आपका जो ज्ञान का भंडार है, अनुभव है, इसको अगर आप देंगे
और साथ साथ अगर आप कहते हैं कि आप शिष्य और मैं गुरु हूँ, तो गुरु की इच्छा है, आपको बोलना है, ये ज्ञान को देना है। और तब जब पितामह भीष्म जब युधिष्ठिर महाराज को समझाते हैं अलग अलग ज्ञान के मार्ग से, तो तब पितामह भीष्म के उपदेश से युधिष्ठिर महाराज शांत होते हैं, वो नैराश्य से, डिप्रेशन से बाहर आते हैं। मतलब यहाँ कृष्ण दिखाते हैं कि भले वो कृष्ण सबके स्रोत है, लेकिन पितामह भीष्म मेरे भक्त, उनके पास ज़्यादा ज्ञान है, या वो जो मैं नहीं कर सका वो पितामह भीष्म ने करके दिखाया। ये संसार में बहुत बार इसके लिए कॉम्पिटिशन है कि मैं कन्विंस करूँ या ये कन्विंस करें, मैं करूँ, मैं सबसे ज़्यादा आगे जाता। लेकिन कृष्ण जो है अपने ऐश्वर्य को बाँटते, अपने से ज़्यादा अपने भक्तों के पास वो दिखाते हैं। और देखते हैं कि वैराग्य, ये भगवान का एक ऐश्वर्य है, रिनाउंसिएशन। तो श्रील प्रभुपाद कभी कभी जब कुछ लोग ऐसे कुछ मनगढ़ंत सवाल पूछते तो प्रभुपाद कभी कभी बहुत डिफेंसिव रहते थे, खास करके फिलोसफर के बारे में या भक्तों के बारे में जब कुछ कोई बोलता था तो प्रभुपाद एकदम डिफेंसिव रहते, नहीं नहीं ऐसा ही है। एक बार एक प्रिस्ट श्रील प्रभुपाद से कहते कि आप कैसे भगवान की पूजा करते हो। कृष्ण 16,000 पत्नियों के साथ उन्होंने विवाह किया, ऐसे व्यक्ति के साथ आप वैसे ऐसे व्यक्ति की पूजा करते हो। श्रील प्रभुपाद पूछते भगवान का मतलब क्या, व्हाट इज मीन लॉर्ड, भगवान का मतलब क्या। बोलते कि ग्रेट, ग्रेटेस्ट। तो बोले कि भगवान अगर ग्रेटेस्ट है, ही मस्ट बी इन लस्ट ऑल्सो, ही शुड बी ग्रेटेस्ट। तो उनकी खाली 16,000 नहीं, अमर्यादित पत्नियाँ हो सकती हैं, अनलिमिटेड, क्या क्या ना, अनलिमिटेड वाइव्स, ऐसा करके। लेकिन ऐसा नहीं कि भगवान कुछ अनैतिक है। भगवान श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि भगवान जब लीला करते हैं तो उनका एक ही उद्देश्य होता है कि भक्तों को आनंद देना, उनके साथ आनंद का आदान प्रदान करना, ये भगवान का उद्देश्य होता है। और इस संसार में नियम है, पत्नी है, पति है, उसके कुछ नियम हैं। और कृष्ण जो है, जो मॉरल ट्रांस मॉरल, जो भौतिक नैतिकता जो उससे परे है। हम लोग बहुत बार हम क्या करते हैं कि हम एक तो भगवान को अपने स्तर पे लाना चाहते हैं, या तो फिर हम भगवान के स्तर में जाना चाहते हैं। वो जानते माँ मूढ़ा मानुष्यम तनम आश्रिता, जो मूढ़ व्यक्ति होते हैं, एक तो वो भगवान का जो सच्चिदानंद स्वरूप है उसको अपने स्तर पे लाना चाहते हैं। लेकिन जैसे अपनी साया होता है, छाया जो होती है, वो क्या करते हैं, अपने से भिन्न या भिन्न है, अपने साथ है। तुम जहाँ पे भी बैठो उठो, जैसा तुम करेगा वैसा अपना आपका अनुसरण करेगी, वो छाया है। वैसे भगवान का जो शक्तियाँ हैं, सृष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति रेखा, भगवान की अनेक शक्तियाँ हैं। और जो शक्तियाँ जो है भगवान की, ये सारे कार्य करते रहते हैं। जैसे पद्म पुराण में वर्णन आता है कि भगवान बस सोचते बैठते हैं कि ये क्या है, सब लेखा जोखा मुझे करना पड़ता है, इसने पाप किया, इसने ये किया, इसने गलत किया, इसने किया, ये सब करते करते पक जाता हूँ, मुझे कौन आनंद देगा, मुझे तो कोई तो आनंद देने के लिए, अमा के आनंद दिवो कौन जीव, अमा के आनंद दिवो कौन जीव, हमें आनंद देना कौन, मुझे आनंद देना कौन जीव, ऐसा जब सोच रहे थे तो भगवान के वाम भाग से एक शक्ति प्रकट होती है, भगवान के वाम भाग शक्ति प्रकट होती है, और शक्ति हाथ जोड़कर भगवान के सामने कर कहते हैं मैं आपको आनंद दूंगी।
ये सारी शक्तियाँ जो है, बाकी की शक्तियाँ जो है भगवान का अनुसरण करते, भगवान के इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं, कि ये एक शक्ति जो है इसके अनुसार भगवान कार्य करते हैं, और वो है अल्लादिनी शक्ति, जो जिनके चरण कमलों का आश्रय भगवान लेते हैं वो अल्लादिनी शक्ति है। जैसे प्रह्लाद, प्र मतलब गाढ़ और लाद मतलब आनंद, तो प्रह्लाद जो गाढ़ आनंद में रहते हैं, गाढ़ आनंद में, आप पर्वत के ऊपर से फेंक दो, हाथी के नीचे छोड़ दो, फिर भी वो गाढ़ आनंद में है, उनको पता भी नहीं चलता कि वो उनको पर्वत से फेंक दिया है, इतने भगवान के स्मरण में उन्हें कहते हैं प्रह्लाद, जो गाढ़ आनंद में है। और प्रह्लाद लाद दाई ने, प्रह्लाद लाद दाई ने कौन है, भगवान नरसिंह देव, जो ऐसे जो गाढ़ आनंद में जो प्रह्लाद है उनको जो आनंद देते हैं वो नरसिंह देव हैं, प्रह्लाद लाद दाई ने। ऐसी जो लादानी जो शक्ति है, सच्चिदानंद चिन्मय कृष्ण, जो सबको आकर्षित करने वाले हैं और उनको ही जो आकर्षित करते हैं वो आह्लादिनी शक्ति श्रीमती राधारानी है। और रा मतलब जो अनुराग प्रेम रुचि, और धा मतलब धावती, जो भगवान की प्रेममय सेवा करने के लिए हमेशा धावते रहते हैं, भागते रहते हैं, इतने तत्पर रहती है, इतने वो भगवान की सेवा करने के लिए इतना आनंद उनमें रहता है, उल्लास रहता है, वो श्रीमती राधारानी। तो कभी कोई लोग कहते हैं कि उनका विवाह क्यों नहीं हुआ, वो कॉमन क्वेश्चन रहता है, शादी नहीं की क्यों, ये तो हम लक्ष्मी नारायण है, रुक्मिणी द्वारकाधीश है, ये क्या है, राधा कृष्ण शादी नहीं, ऑफकोर्स जो गोस्वामी उसका भी वर्णन कहते हैं कैसे उनका विवाह भी हुआ, लेकिन साथ साथ एक लीला के तौर पे दिखाते हैं एक उसका आनंद लेने के लिए, क्योंकि राधा पूर्ण शक्ति कृष्ण पूर्ण शक्तिमान द्वि वस्तु भेद नाई शास्त्र प्रमाण। राधा पूर्ण शक्ति है, कृष्ण पूर्ण शक्तिमान है, शादी करनी है एक स्त्री होना चाहिए, एक पुरुष होना चाहिए, मॉडर्न एज का मत पूछो, लेकिन वैदिक जो विवाह है उसमें शादी करने है तो एक स्त्री होना चाहिए, एक पुरुष होना चाहिए, लेकिन गौड़िया इसमें जो है भगवान जब पुरुष रूप में वो कृष्ण है और भगवान श्री रूप में राधा रानी है भगवान है, तो इस प्रकार से इसको अगर ये जो इतना महान जो तत्व है इसको अगर हम लोग मानुष अगर इस स्तर पे हम लोग अगर देखना सोचना भी चाहेंगे तो कहाँ हम लोग उसको समझ पाएंगे। ये जो अपना भाग्य है कि जो महान आचार्य है इसका ये वर्णन करते हैं, हमारे समझ से बहुत परे हैं, हम जब ये काम क्रोध लोभ मोह मत्सर के इसमें हम लोग अभी तड़प रहे हैं, लेकिन आचार्य कम से कम ये जो ज्ञान देते हैं कि तत्व कम से कम सुनने की कोशिश, सिद्धांत जो है उसको सुनो, भले अभी तक उसका साक्षात्कार न हो, कम से कम सुन सुन कर जो है हृदय शुद्ध होगा। तो जब ये भगवान कृष्ण गोपी के साथ जब उनका रास होता है तो वैराग्य के बारे में चर्चा करते हैं, तो रास में भी वैराग्य है। देखिए जब कृष्ण वंशी वदन करते हैं, गोपियाँ वहाँ पर आती हैं और कृष्ण गोपियाँ सोचते कि हमसे इस संसार में भाग्यशाली और कोई नहीं है, और कृष्ण क्या करते हैं कि बाह्य कारण है कि अहम हो गया है, हमसे बढ़कर कोई नहीं है, हम सर्वश्रेष्ठ है, कृष्ण छोड़कर चले जाते, ये बाह्य कारण, लेकिन अंतरंग कारण है
कि भगवान कृष्ण को श्रीमती राधारानी का प्रेम सर्वश्रेष्ठ कैसे वो दिखाना है, सर्वश्रेष्ठ राधारानी की सर्वश्रेष्ठ कैसे वो दिखाना है, इसलिए गोपियों को छोड़कर राधारानी को लेकर चलते हैं। और गोपियाँ जब ढूंढने निकलती हैं तो वहाँ श्रीमती राधारानी, जब खाली कृष्ण राधारानी चल रहे हैं वन में, तो राधारानी सोचती है कि अरे मेरी जो सखियाँ हैं वो भगवान के विरह में, कृष्ण के विरह में कितनी तड़प रही होंगी, उनको कितना दुख हो रहा होगा। तो ये सोचकर अपने सखियों को वो आनंद देना चाहिए, जो मुझे मिल रहा है वो सखियों को मिलना चाहिए, ये सोचकर राधारानी क्या है अपना स्पीड स्लो कर देती है। और बाद में धीरे धीरे राधारानी कहते हैं कि अभी मैं चल नहीं सकते। तो कृष्ण क्या कहते हैं, ये कुछ राजमहल नहीं है, मैं आपको पालकी लाकर उठा कर ले जाऊँ। तो कृष्ण उनको भी छोड़कर निकलते हैं। तो यहाँ श्रीमती राधारानी का एक वैराग्य अपने सखियों के लिए, जब व्यक्ति कोई साधारण अपना घर भी अगर छोड़ता है, ये समाज को छोड़ता है, कितना दुख होता है। श्रीमती राधारानी घर छोड़कर सखियों के लिए आए थे, सखियों को छोड़कर कृष्ण के साथ आई है, और अभी कृष्ण भी छोड़कर निकल गए, तो वो दुख कितना होगा। लेकिन श्रीमती राधारानी उसको स्वीकार, अपने सखियों के लिए उसका श्रीमती राधारानी उसको स्वीकार करती है। तो जो जो प्रेम होता है ये अग्नि के समान होता है, और हवा जो है ये विरह के समान होती है। जब अग्नि है और उसको हवा दे दो तो अग्नि बढ़ता है, तो प्रेम भी जब विरह होता है तो बढ़ता है, तीव्रता उसकी बढ़ती है। तो यहाँ अभी भक्त को ये ना सोचना चाहिए कि चलो भक्तों के साथ प्रेम बढ़ाने के लिए मैं भी थोड़ा विरह में चले जाता हूँ। लेकिन अगर अग्नि ठीक नहीं है, इतना अग्नि बढ़ा नहीं है, तो हवा से वो बुझ भी सकता है। अग्नि हवा से अग्नि बढ़ सकता है, बढ़ता है, लेकिन अग्नि अगर छोटा है, ठिंगी है छोटा सा, तो हवा से बुझ भी सकता है। इसलिए यहाँ कृष्ण अपना जो भगवत धाम है, वैकुंठ गोलोक धाम है, इसको छोड़कर इस संसार में आते हैं। संभवामि युगे युगे, ये वैराग्य है भगवान का, एक त्याग। वैकुंठ में लक्ष्मी सहस्र शत संभ्रम सेव्यमानम, सहस्र लक्ष्मी जो है भगवान के सेवा में रत है, वहाँ पर धूल नहीं है फिर भी झाड़ू लगा रही है। एक बार तो भगवान का ध्यान अपने पर जाए, इतने फिर भी वही कृष्ण जो है वृंदावन विहारी के रूप में यहाँ पर स्थित है। वहाँ लक्ष्मी उनके लिए भोजन बनाती है, वृंदावन में श्रीमती राधारानी उनके लिए भोजन बनाती है, रोज आकर बरसाना से नंदगांव आकर रोज राधारानी भोजन बनाती है। और वही कृष्ण यहाँ वृंदावन विहारी के रूप में खड़े है और हमें डेटी किचन में भोजन बनाने का सौभाग्य मिलता है। ये इसकी क्या तुलना हो सकती है कि जो भगवत धाम में, वृंदावन में, गोलोक में जो सेवा करते हैं श्रीमती राधारानी लक्ष्मी, जो सेवा करते हैं गोपियाँ यशोदमय, जो सेवा, जब हम रात को भगवान को सुलाते हैं, वन विहारी को सुलाते हैं, पुजारी क्या करते हैं, उनको बेड पे सुलाते हैं, और बेड पे सुलाने के बाद जो उनका फोरहेड है उसको दबाते हैं, जो नाइट में पुजारी जो आते ड्रेसिंग के लिए उनके चरण को दबाते हैं, कौन करते हैं, द्वारका की रानियाँ करते हैं, यशोदा मैया करते हैं। जब भगवान को सुलाते हैं हम लोग क्या करते हैं, कृष्ण बुक पढ़ते हैं या चैतन्य चरितम पढ़ते हैं, भागवत पढ़ते हैं। ये कौन करता है भगवत धाम में, माता यशोदा करती है। जब कृष्ण सोते हैं, अभी कई बार कांग्रेस के लोग बोलते हैं प्रभु जी कितना कथा याद करना चाहिए, मतलब क्या होगा, बच्चों को रोज़ कथा सुननी होती है छोटे उनको, खासकर जो भक्तों के बच्चे होते हैं उनको तो रोज़ एक स्टोरी बोलना पड़ता है। तो ये माता यशोदा जो है क्या करते, रोज़ भगवान कृष्ण के लिए क्या करते हैं, लोरी गाती है। जो पुजारी क्या करते हैं, यहाँ पर कृष्ण को पढ़ते हैं, लोरी गाना है वो,
ग्लोरी मतलब क्या है? लोरी मतलब भगवान का ही गुणगान का, माता ईश्वर भगवान का ही गुणगान जो है लोरी के द्वारा गाती है। कृष्ण ने आज ये लीला की, गायों के पीछे गए, कैसे कैसे काले का दमन किया, सब कुछ लोरी में गाते हैं। और वही जो है पुजारी यहाँ पर कृष्ण बुक पढ़कर वो लोरी गा रहा है। तो सोचिए, जब हम ये डेली वर्शिप करते हैं, जब हम लोग ये इस प्रकार से कीर्तन करते हैं, जो रास नृत्य है वही रास नृत्य इस कलयुग में क्या है, जो भगवान के जो हरिनाम संकीर्तन है, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, ये जो रास जो होता था वही रास जो है गोलोकर प्रेम धन हरिनाम संकीर्तन, कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के रूप में आकर वही जो रास का जो आनंद है, वही जो पवित्र भाव है, वही जो आनंद है, वो प्रेम है, वो हरिनाम के रूप में लेकर आकर हमें पति जों को कुलि का उद्धार करने के लिए, कुलि में उद्धार करने के लिए दे रहे हैं। तो संभवामी युगे युगे, बार बार आकर बद्ध जीव को इस संसार से भगवान उठाते हैं, उद्धार करते हैं। तो भगवान का वैराग्य है ये सब कुछ आनंद, वहाँ का आनंद। सोचिए हम लोग का क्या स्टैंडर्ड होता है, जब हम लोग भोजन बनाते हैं भगवान को भोग लगाते, और जो राधा रानी बनाती होगी, राधा रानी का भोजन बनाने का स्टैंडर्ड, हम लोग का जो भोजन बनाते उसका स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है, फिर भी उसकी कुछ तुलना है नहीं कर सकते। रोज अलग अलग आइटम राधा रानी का, उनका वर था, जब राधा रानी के हाथ का कोई खाएगा तो कभी वो रुद्ध नहीं होगा, कभी बीमार नहीं हुआ, हमेशा तेज रहेगा, तो वर था दुर्वास मुनि का। तो वैसे, लेकिन वही जो है हमें उसका लाभ प्राप्त होता है। भगवान हम जो भी करते हैं, जब जैसे वर्णन आता है कि दो एक कवि वर्णन करते हैं कि भगवान का एक बार वो वर्णन करते हैं और भगवान उनके वर्णन को सुनकर सामने प्रकट हो जाते हैं, और जब भगवान को खुद देखते हैं सामने तो एकदम अपने चेहरा नीचे कर देते हैं, बोले कि क्या वर्णन किया हमने, आपका मुख कमल चंद्र के समान है, आपके नयन कमल नेत्र जैसे है। तो ये सब बोलते कि वो इतने सुंदर है कि कमल के और उसके कोई तुलना ही नहीं है, वो मुख चंद्र जो चंद्र के समान उसका कोई तुलना ही नहीं है। जब भगवान का दर्शन किया उन्होंने, वो राजा ने, तो बोला कि कोई तुलना ही नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग जो है सर्वश्रेष्ठ, इसमें जो सर्वश्रेष्ठ जो सुंदर है उसकी तुलना भगवान से करते, सर्वश्रेष्ठ जो मधुर है उसकी तुलना भगवान से करते, लेकिन इस संसार की सर्वश्रेष्ठता और जो दिव्य जो चिन्मय जो सुंदरता है इस संसार से कोई तुलना नहीं है। तो इसलिए फिर भी भगवान हम जो प्रेम से करते हैं, पत्रम पुष्पम फलम त्वयम युमे भक्त्या प्रयश्यति, प्रेम से भक्त्या प्रयश्यति, प्रेम से जब करते हैं तो कृष्ण प्रसन्न होते हैं। मन मना भो मद भक्त मध्याजी माम नमस्कुरु, जब ये प्रेम से करते हैं तो कृष्ण बड़े प्रसन्न होते हैं। और भगवान का और एक ऐश्वर्य है, आपके पास समय का ऐश्वर्य है क्या? तो हरे कृष्ण, तो प्रसिद्धि, भगवान इतने फेमस हैं, यश कि इस संसार में जब व्यक्ति कोई प्रसिद्ध होता है, फेमस होता है, तो जब कहीं भी वो चला जाता है तो सब लोग साइड में सब महाराज आ गए, जब कोई साहेब साहेब वाले साहेब। और लेकिन इस संसार के जो प्रसिद्ध है उस समय के लिए है। कोई कहेगा कि श्रील प्रभुपाद पाश्चात्य देश में जाने के बाद कृष्ण सब जगह प्रसिद्ध हो गए, हरे कृष्ण लोगों ने सब तब सुना,
लेकिन ऑफ कोर्स श्रील प्रभुपाद की वो महानता है, रो श्रील प्रभुपाद का उन्होंने किया है भगवान की खास वो इच्छा से। लेकिन अगर कोई नहीं भी जानता है, इतना यशवान का प्रचार, इतने 700 से ज़्यादा मंदिर है, सब कुछ है, फिर भी कुछ लोग को नहीं पता है कि कृष्ण क्या है। इसका मतलब ये नहीं कि कृष्ण फेमस नहीं है ना? जैसे कोई बड़ा रिच आदमी है, बड़ा श्रीमंत आदमी है, उसके घर में कॉकरोच है और कॉकरोच को पता नहीं कि वो इतना रिच है, तो उसका कुछ गलती है। वो जो रईस आदमी है तो उसका कोई नहीं है उसमें, इसे ये कॉकरोच को जो जुरड़ है उसको पता न चलने से उसकी कोई जो प्रसिद्धि है, उसका जो ऐश्वर्य कुछ कम नहीं होने वाला है। भगवान का जो प्रसिद्धि है, जो उनका कीर्ति है, फेम है, अनंत कोटि ब्रह्मांड है अपने इसमें, तपलोक है, जनलोक है, मरलोक है, ब्रह्मलोक है, सब जगह पर इतने तपस्या कर रहे हैं, इतने गुणगान हो रहा है। और इस संसार में भी कलयुग में थोड़ा कम लोग जानते हैं, बाकी सतयुग त्रेतक में तो यज्ञ चल रहे थे, द्वापर युग में तो 6-6 बार लोग स्नान करते थे, मंदिर में जाकर पूजा अर्चना करते थे, द्वापर ही परीक्षा रहा। कलयुग में भी 500 साल पहले घर घर में, एटले मैं 30-40 साल पहले मैं देखा हूँ, हमारे गांव में हर कोने से भजन का आवाज़ आता था, कहीं पांडव विजय लगाया, किधर कृष्ण विजय लगाया, किधर गाथा लगाई है, कुछ ना कुछ चलते रहता था 30-40 साल पहले। तो ये तो सोचे 500 साल पहले, 1000 साल पहले क्या होगा, सब जगह पर खाली हरिनाम हरिनाम। तो ये जो कलयुग है, भगवान का जो अनंत समय है और भगवान का जो अनंत कोटि ब्रह्मांड है, उसकी तुलना में ये जो कलयुग के छोटे से कुछ समय है वो फ्लैश के समान है। वो फ्लैश जैसा समय में अगर कुछ लोगों को पता नहीं है, उसे भगवान की महत्ता में कुछ कमी नहीं होने वाले। भगवान इतने फेमस है और अनेक संप्रदाय में हम देखते हैं किसी न किसी रूप में जो है लोग भगवान को भजते ही हैं। और भगवान जो है अपनी जो इस संसार में जो प्रसिद्धि है, अगर हम फेमस भी होते हैं, लेकिन वो कभी कभी धोखा हो सकता है उससे। कुछ समय के लिए व्यक्ति प्रसिद्ध हो जाता है, बाद में कभी वो कुर्सी से नीचे आ जाएगा, पता भी नहीं चलेगा ना। जैसे महाभारत हीरो कौन थे? अर्जुन। लेकिन वही अर्जुन जब वो द्वारका चले गए और द्वारका से आते समय जिन्होंने ये जो बड़े बड़े महारथी सबको उन्होंने धूल चढ़ाई थी, इतने युद्ध को उन्होंने जीता था, लेकिन वही अर्जुन साधारण गोप थे, अपने लकड़ी के साथ लड़ रहे थे, उनको भी हरा नहीं पाए। तो भगवान ऐसे नहीं कि अर्जुन में शक्ति नहीं थी, लेकिन भगवान दिखाना, अपने भक्तों के द्वारा ही भगवान दिखाना चाहते कि आप भले कितने भी फेमस हो लेकिन इस संसार में टिकेंगे नहीं, अंततः इस संसार में हर किसी को मात खानी है। लेकिन प्रहलाद महाराज कहते हैं कि भगवान के जो प्रसिद्ध है, भगवान का जो गुणगान है, उसको गाने से त्वत्वीर्यम गायन महामृत मग्न चित्ता, तो ये न एव उद्विजे पर दुरतया वैतरण्य त्वत्वीर्य गायन महामृत मग्न चित्ता। प्रहलाद महाराज कहते कि हे भगवान, कि मुझे इस संसार का जो महासागर है या इस संसार का जो दुख है, इससे कोई चिंता नहीं है, इसका मुझे भय नहीं है, क्योंकि
त्वत्वीर्य गायन महामृत मग्न चित्त, मेरा मन जो है आपका गुणगान गाने में कि जो कीर्ति गायन करने में इतना आनंदमय है, मग्न मेरा मन पूरी तरह से उसमें चित्त जो है उसमें लगा हुआ है, इसलिए मुझे इस भौतिक संसार का जो दुख है उससे कोई तकलीफ नहीं होती है। खाली जो इस संसार के जो लोग भव सागर में आनंद लेना चाहते, इंद्रिय भोग में लगना चाहते हैं, उसके पीछे भाग रहे, उसके प्रति मेरी चिंता है, लेकिन मुझे अपने बारे में चिंता नहीं, क्योंकि मैं आपके वीर्य गायन करने में उसका महत्ता गाने में बड़ा आनंद लेता हूँ। इस प्रकार से भगवान अपने अश्वरों को भी अपने भक्तों के साथ आदान प्रदान करते हैं, उसमें अपने भक्त अपने से ज़्यादा कैसे प्रसिद्ध है, अपने से ज़्यादा कैसे ज्ञानी है, उसमें भी वो भी देखकर भगवान जैसे पितामह भीष्म को देखते हैं, प्रहलाद महाराज को देखते हैं, इनको देखकर प्रहलाद भगवान स्वयं आनंद लेते हैं, और ये भी दिखाते हैं कि संसार के जो भी ऐश्वर्य है जीवों के पास है कुछ समय के लिए है, वो शाश्वत नहीं, इसलिए इसमें रमण मत करो। भगवान का जो ऐश्वर्य है उसको जब हम लोग, इसका अर्थ ये नहीं कि हमें इस बहुत संसार के ऐश्वर्य को नहीं प्राप्त करना चाहिए, प्राप्त कर सकते हैं लेकिन उसके प्रति आसक्ति नहीं होनी चाहिए, उसको भगवान के सेवा में लगाकर हम जैसे प्रहलाद महाराज कह रहे कि महामृत मग्न चित्त, वो महामृत का वो पान करते हैं, वो मन को जो है उनके अंदर भगवान के ला गान जो है उसमें वो आनंद लेते हैं। उस प्रकार से जब हम ऐश्वर्यों को स्वीकार कर जब भगवान के सेवा में लगाते हैं तो उससे वो सेवा होती है, नहीं तो वो जो ऐश्वर्य हम अपने जीवन में उपयोग करते हैं उससे कर्म बंधन होता है। वही है ऐश्वर्य, वही है लेकिन एक कर्म बंधन निर्माण करता है, एक दूसरा जो भगवान के प्रति आसक्ति प्रेम निर्माण करता है। इस प्रकार से ये हम देखते हैं कि जन्माष्टमी महोत्सव है, इसमें हम इस प्रकार अगर भगवान का गुणगान करते रहेंगे, और जन्माष्टमी महोत्सव का यही उद्देश्य है कि अपने हृदय में जैसे कंस के जेल में वसुदेव देवकी इनके यहाँ कृष्ण प्रकट हुए, सबसे पहले वसुदेव के मन में प्रकट हुए, हृदय में प्रकट हुए, वैसे जन्माष्टमी मतलब अपने हृदय में कृष्ण को प्रकट करना, अपने हृदय में जो काम क्रोध लोभ मोह मत्सर है उसको निकालकर कृष्ण को स्थापित करना। कृष्ण सूर्य सम माया है अंधकार, जहाँ कृष्ण तहाँ नहीं माया अधिकार। कृष्ण जो जब हमारे हृदय में तब तक अंधकार है जब तक हम कृष्ण को स्थान नहीं देते, जब तब तक इस संसार में अंधकार जब तक सूर्य का उदय नहीं होता है, जैसे सूर्य का उदय होता है रात का अंधकार नष्ट हो जाता है। अपने जीवन में भी अज्ञान का जो अंधकार है, अधर्म का जो अंधकार है, जो बुरे चीज़ों का जो अंधकार है, आदतों का जो अंधकार है, उसको नष्ट करने के लिए हमें कृष्ण को अपने हृदय में स्थापित करना, और फिर अपने हृदय में जब कृष्ण प्रकट होते हैं सही मायने में जन्माष्टमी महोत्सव हम लोग मनाते हैं। फिर जब अपने हृदय जैसे वसुदेव के हृदय में आ गए, मन में आ गए, फिर देवकी के हृदय में आ गए, फिर वो प्रकट हो गए, तो अपने हृदय में जब हम धारण करते हैं फिर जन्माष्टमी दिन कृष्ण बाहर भी प्रकट होते हैं, भक्तों के संग में भक्तों के साथ व्यवहार में कृष्णमय हमारा सब कुछ बन जाता है जब हृदय में हम कृष्ण को स्थापित करते हैं। ये जन्माष्टमी महोत्सव है। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री कृष्ण जन्माष्टमी महामहोत्सव की, श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्ण।